नमस्कार दोस्तों, अद्भुत आयुर्वेद के YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस चैनल पर हम आपके लिए आयुर्वेद, औषधि और घरेलू नुस्खे की पूर्ण और सटीक जानकारी देते हैं। तो दोस्तों, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। हेलो फ्रेंड्स, गले की कुछ बीमारियों की बात करें। गले में इन्फेक्शन होता है या टॉन्सिलाइटिस की बीमारी होती है, तो दोस्तों इसके लिए आपको एक बहुत ही अच्छी दवा है जिसका नाम है हल्दी। जी हाँ दोस्तों, हल्दी ले लीजिए आधा चम्मच और डायरेक्ट इसको मुंह में अंदर खोलकर गले में डाल दीजिए। अब मुंह खोला, चम्मच लिया, आधा चम्मच हल्दी भरा उसमें और डायरेक्ट उसको गले तक डाल दिया हल्दी को, और मुँह बंद करके थोड़ी देर बैठ जाए। तो दोस्तों ये हल्दी लार के साथ गले में नीचे आएगी और एक ही खुराक में आपके गले की हर बीमारी को ठीक कर देगी। जैसे टॉन्सिलाइटिस ठीक होता है, इससे एक ही डोज में ठीक हो जाएगा, सिंगल डोज में। जी हाँ दोस्तों, गले का एक डोज में गले की सूजन ठीक हो जाती है, गले की खिचखिच दूर हो जाएगी। तो दोस्तों ये हल्दी बहुत अच्छी दवा है। और आगे बात करें तो गले और छाती से जुड़ी हुई खांसी एक बीमारी है जिसे कफ कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसकी सबसे अच्छी दवा एक तो हल्दी है जो मैंने बताई। तो फ्रेंड्स, इस हल्दी को आप दूध के साथ भी ले सकते हैं। दूसरी और एक अच्छी दवा है खांसी के लिए। हल्दी लेना है आपको और शहद मिला दीजिए उसमें। तो ये खांसी की सबसे अच्छी दवा है। तो हल्दी, शहद और उसमें थोड़ा सा अदरक का रस मिला लीजिए। यह बहुत अच्छी दवा है खांसी के लिए। तो आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच अदरक और आधा चम्मच शहद, ये मिश्रण बना लीजिए और खांसी वाले व्यक्ति को दीजिए। बहुत जल्दी खांसी ठीक होगी। और हमारे घर में कई बार ऐसी हालत होती है कि खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाए। तो ऐसी खांसी में बहुत अच्छी दवा है। आधा चम्मच अदरक का रस लीजिए, जो हम पान खाते हैं वहाँ पान का रस लीजिए, और आधा चम्मच शहद, ये तीनों को हल्का गर्म करके ले लीजिए। तो ख़तरनाक खांसी बहुत जल्दी ठीक होती है इससे। बहुत ख़राब खांसी है, एक वुपिन कफ जिसे कहते हैं, वो तुरंत ठीक हो जाएगा। और एक खांसी की दवा है अनार का रस। जी हाँ दोस्तों, तो अनार के रस को गर्म करके पीना है, ये खांसी को बहुत जल्दी ठीक करेगा। और एक अच्छी दवा है अमरूद। जी हाँ दोस्तों, अमरूद, इसको गर्म करके खाना है, ये तुरंत खांसी को ठीक करता है। ठंडा अमरूद खाते हैं तो ठंडा माने कच्चा अमरूद, तो ये खांसी को बढ़ा देगा। लेकिन इसी अमरूद को सेक ले, आग में अच्छा भून ले और इसको खाओ तो तुरंत खांसी ख़त्म करता है। और खांसी की एक दवा है काली मिर्च, इसको मुंह में डाल दो, चूस लो, खांसी ठीक हो जाती है। अदरक का छोटा सा टुकड़ा मुंह में डाल दो, चूस लो, खांसी ठीक हो जाती है। तो दोस्तों ये कुछ खांसी और कफ से रिलेटेड जानकारी थी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो इसे प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें और हमारे अद्भुत आयुर्वेद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर हम आपके लिए आयुर्वेद, औषधि और घरेलू नुस्खे की पूर्ण जानकारी देते हैं। और हम हर बीमारी से रिलेटेड इस YouTube चैनल पर नए नए वीडियोस डालते रहते हैं। इसलिए दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए मैं आपसे विदा देता हूँ। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।